चला बरं घ्या अरे मंदिर ये तो बढ़िया जगह मतलब कब तक वहाँ बैठा रहा जाम के नीचे चलेगी ना। वहाँ तो चलेगी वहाँ पंडुपाला यहाँ से हम लोग पानी भरते हैं। कहाँ था वाला बढ़िया पानी कहाँ था वाला खाना बनाने की जगह को चेंज कर चुके हैं तो आ चुके हैं थोड़ा और नीचे जहाँ पे आपको कुछ जगह अभी आप लोग देखें यहाँ का ये उस साइड का व्यू मतलब जिस साइड हम लोग था और थोड़ा सा हम लोग और आगे आ गए हैं इस साइड खाना यहाँ पे बनेगा। ये जो आपको ग्रीन शर्ट में दिख रहा होगा मेरा कजिन और वो दोनों यहाँ पे व्यवस्था करते हुए बस यहाँ के आप लोग को दिखा चुका हूँ और नीचे चलते हैं दिखाते हैं। अभी खाना बनेगा आप खाएंगे फिर इसके बाद हम लोग यहाँ पे नहाना भी है सारी चीज़ें अभी बाकी है आपको सारी चीज़ें दिखाते रहेंगे तो मिलते हैं अभी आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे खाना बनना स्टार्ट हो चुका है जहाँ पे देखिए अभी तो प्याज लहसुन प्याज मतलब काटना हुआ आग जलाना स्टार्ट हो चुका है। हमारे मामा जी आग जला रहे हैं लिट्टी बनाने के लिए बगल तो बाटी और यहाँ पे आटा भी गुज चुका है और सब लोग मतलब प्याज तैयारी कर रहे हैं और आग जला रहे हैं और हम बैठ के बता रहे हैं और कोई काम ही नहीं है हमको। के लिए मैं पत्थर खोज रहा हूँ तो खोजते खोजते मैं इतना दूर आ गया तो बस अब वापस चलते हैं ऑलमोस्ट तो मिल गया। तो पत्थर ले लिया हूँ और चलते हैं वापस।